विंटर्स में मनी प्लांट की केयर किस तरह से की जानी चाहिए, चलिए जानते हैं कुछ टिप्स। सबसे पहले इसकी वाटरिंग पर ध्यान दें। जहां आप इसे डेली पानी देते हैं तो अब वाटरिंग तभी करें जब सॉइल ड्राई दिखे। पत्तियों की शाइनिंग और फूड प्रोसेसिंग के लिए आप लीव्स पर स्प्रिंकल कर सकते हैं, लेकिन सॉइल में पानी ना दें। सेकंड, आप इसे किसी भी तरह का फर्टिलाइजर नहीं दें, क्योंकि विंटर मनी प्लांट का डोरमेंसी पीरियड होता है। अगर आपके एरिया में रेगुलर ओस पड़ रही है तो इसे शेड में शिफ्ट कर दीजिए।